बंदा आगे हट जाओ, उधर जरा दो इसके पास, आगे नहीं जाओ, आगे नहीं जाओ डैडी। यहाँ पर प्लेन गिर गया है मलिर कैंट के बिल्कुल सामने कॉलोनी में। पूरी घरों का, एक घर का एरिया है पूरा, पीछे घरों में आग लग गई है। प्लेन क्रैश हुआ है यहाँ पे।